भी नहीं है, क्योंकि यार एक बार देखो इसका प्लेन कितनी दूर तक उड़ते हुए जा रहा है। हमें की तरह मुझे इस पे भी बिलीव नहीं हुआ, तो मैंने सोचा खुद ही बना के ट्राई कर लेते हैं। ओके लेट्स गो। ओके तो ये रेडी है, इसकी टेस्टिंग के लिए मैं तैयार हूँ। लेकिन रुको, अगर आप लोगों को नीचे एक व्हाइट कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है तो पहले इसके ऊपर क्लिक करो, उसके बाद ही मैं इसको उड़ाऊंगा। वेल जब मैंने इसको हाथ से थ्रो किया तो ये काफी अच्छी तरीके से उड़ा, लेकिन हाँ लॉन्चर से ये बिल्कुल भी अच्छे तरीके से नहीं उड़ा।